हेलो दोस्तों, नमस्कार। ओम प्रकाश आयुर्वेदा ऑफिशियल में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप? हम भगवान से प्रार्थना करते हैं कि आप खुश हों, सुखी हों। दोस्तों, आज हम आपको काली खांसी के बारे में कुछ जानकारी देंगे। ये अक्सर छोटे बच्चों को ज़्यादा होती है। बदलते हुए मौसम के साथ साथ इस खांसी का प्रकोप ज़्यादा होता है। पुरानी खांसी या जुखाम के बिगड़ जाने के बाद ही काली खांसी होती है। इसमें जो काली खांसी के लक्षण हैं वो आप ध्यान से देखें कि बच्चे के सीने में दर्द होता है, जकड़न होती है, बच्चा खांसते खांसते नीला पड़ जाता है और कई बार तो बेहोशी के दौरे भी बच्चे को पड़ते हैं। घूं घूं की आवाज़ उसके गले से आती है। इसलिए आपको कुछ घरेलू उपाय हम बता रहे हैं जो आप ध्यान से सुनें, क्योंकि बच्चे के लिए जो उपाय हैं वो बहुत ही सस्ते और सरल हैं। आप 2 ग्राम अजवाइन और 2 ग्राम सौंफ, इसको 2 कप पानी में उबालें। पानी उबलते उबलते जब 1 कप रह जाए तो उसमें से 2 चम्मच लेकर उसमें थोड़ा सा शहद मिला करके बच्चे को चटाएं। उसकी काली खांसी में काफ़ी राहत मिलेगी। थोड़ा सा देसी घी लेकर के उसमें कपूर मिला करके उसका एक पेस्ट सा बनाएं, मलहम सा बनाएं और उसे बच्चे की छाती पे मलें, जिससे उसका कफ जो छाती में जमा हुआ है वो पिघल जाए और वो बाहर न आ जाए। इससे भी उसकी काली खांसी में काफ़ी राहत मिलेगी। थोड़ी सी फिटकरी तवे पे भून लें और जब वो फूला हो जाए तो उसकी भस्म बनाकर 1 चुटकी भर उसको शहद में मिला करके बच्चे को चटाएं और काली खांसी से निजात पाएं। तो ये आपको हमने घरेलू उपचार बताए। दोस्तों, आप इनका उपयोग करें, अपने बच्चे को काली खांसी जैसी महाबीमारी से बचाएं। यदि आपको वीडियो में हमारी कोई जानकारी अच्छी लगे, आपको फ़ायदा होता है, तो आप वीडियो को लाइक करें। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और यदि आपको कोई शिकायत या सुझाव देना है तो प्लीज़ कमेंट में आप हमें अपना सुझाव ज़रूर भेजें। हम आपके सुझाव का इंतज़ार करेंगे। नमस्कार।